अच्छा स्वामी जी, आपने योग का और प्राणायाम का पूरा पैकेज बताया जिससे खर्राटे दूर होंगे और खर्राटा फ्री नींद लोगों को आएगी, लेकिन क्या नोजल ड्रॉप, स्टीम या सोने से पहले नाक में कोई तेल डाल लेना जो आप अक्सर बताते हैं, बादाम, रोगन या फिर कोई और तेल, क्या इन चीज़ों से भी खर्राटे कम करने में फ़ायदा होता है? सोने से पहले अगर नाक में कोई तेल डाल लिया जाए, कोई औषधि जो आप बताते हैं वो डाल ली जाए, तो उससे खर्राटा कम होगा? बिल्कुल, आपने ठीक है हुसैन भाई। आप भी अब जो है ना आधे से ज्यादा वैद्य तैयार हो गए हो, हकीम हो गए हो आप भी। तो ये सरसों का तेल, अणु तेल और सड़बिंदु तेल, जिनकी नाजुक प्रकृति है उनको बादाम, रोगन, ये नाक में डालने से, नस से लेने से बहुत ज़बरदस्त फायदा हो जाता है। एक नस से और बता देता हूँ, ज़बरदस्त। ये मैंने लाखों लोगों पर प्रयोग किया हुआ है। पहले शिविर में एक साथ लिटा करके हम सबको डाला करते थे। रात को ये जो जिससे बाल धोते हैं, इसे रीठा 1 चम्मच रात को ले ले, भिगो दे पानी के अंदर। रीठा रात को भिगो दिया और उसके अंदर सौंठ, पीपल, काली मिर्च, त्रिकुटा बोलते हैं, 1 चुटकी डाल दिया, थोड़ा सौंठ, थोड़ी काली मिर्च डाल दी, थोड़ी इलायची डाल दी, रात को डाल करके भिगो के रख दिया। सुबह उस पानी को छान करके नाक में डाल दो। कफ, कोल्ड और ये खर्राटे पहले ही दिन से बंद हो जाते हैं। इतना जबरदस्त नस्य है ये स्वामी जी। क्या ये सारे रीठा तेल और रीठा वाला नस्य जी स्वामी और जी, उसके साथ स्वामी जी जैसा कि आपने बताया अणु तेल, बादाम, रोगन, क्या ये सब डालने से साइनस की परेशानी भी कम होगी? क्योंकि हमने देखा है कि कई बार नाक की हड्डी बढ़ जाने से और जिन लोगों को साइनस की समस्या होती है उन्हें भी खर्राटे की बहुत परेशानी होती है। हाँ, साइनस की प्रॉब्लम भी इससे दूर होगी। और एक खास बात हम बताना चाहते हैं, ये साइनस के लिए हमने जैसे लक्ष्मी विलास, संजीवनी, स्वासारी बताया, दिव्य पेय बताया, ऐसे ही जिनको साइनस है उनको ये हल्दी और थोड़ा सा अदरक, हल्दी अदरक दोनों को ऐसे देखो कद्दूकस कर ले। हल्दी अदरक को दोनों को कद्दूकस करके ऐसे, ये मैंने अदरक का कद्दूकस कर लिया, अब ये हल्दी का कद्दूकस कर लेते हैं। इसको ऐसे कद्दूकस कर लेते हैं और ऐसे इसको अच्छे से करके और फिर इसको दूध में पका लें। और दूध में पकाने के बाद में इसमें मैंने बोला था थोड़ा सा इसके अंदर शिलाजीत भी मिला सकते हैं और इसके अंदर ये शिलाजीत जो है हम बताते हैं ये भी डाल सकते हैं इसके अंदर। इसके अंदर थोड़ा केसर भी मिला सकते हैं और ये इलायची, थोड़ा सा इलायची मिला दिए तो ये इतना ज़बरदस्त दूध तैयार हो जाएगा। नहीं तो अकेले दूध से भी लोगों को कफ, कोल्ड और ये प्रॉब्लम आती है। तो ये तैयार हो गया। और आयुर्वेद में लहसुन को भी दूध में पका करके खाने का विधान है। लहसुन और छोटी पिप्पली। अब दूसरा एक उपाय बता रहा हूँ। ये अदरक रखी हुई है और बहेड़ा और उधर से लेकर के आ जाएगी बबूल की छाल। अच्छी नींद आएगी तभी लोग रोजाना सोएंगे और सुबह वक्त से उठेंगे और इंडिया टीवी देखकर योग करेंगे स्वामी रामदेव के साथ। स्वामी जी, अब देखिए मैं बता रहा था, बहेड़ा, बबूल की छाल, हल्दी, ये सब डाल करके और हमने ये गरारे के लिए, गार्गिल बोलते, इसके लिए ये पानी तैयार कर दिया। इसी में थोड़ा सा ये इलायची भी डाल देते हैं, थोड़ी सी इलायची डाल देते हैं और ये इस पानी का गरारा, अब इसको पानी को अच्छे से छान लेंगे। जब इस पानी को छान करके और इससे गरारा करेंगे और तो पहले ही दिन से टॉन्सिल में, थायराइड में, स्नोरिंग स्लीप एपनिया में और गले की खराश में इतना ज़बरदस्त लाभ होगा जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता। तो ऐसे ये पानी बना करके और कोई भी अपने घर में ही इससे गरारा कर सकता है। इतना भी गर्म ना लें कि पता लगा गला ही फूक गया। तो थोड़ा सा समझदारी से काम लें। इसको अंदर इतना पानी रखें तो इतना पानी रखें गुनगुना सा। ए मोटे भाई इधर आ। तो इसको अब ये गरारा करवाएंगे और खर्राटा दूर भगाएंगे।
ये तो बड़ा जबरदस्त और खर्राटे दूर भगाएंगे। स्वामी जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और आज आपने बहुत सारे लोगों की क्या हुआ इनको स्वामी जी? मुंह लगा के भी खराटे का प्रसाद है हुसैन। गरम गरम से तो सीखेगा। चलिए बहुत बहुत स्वामी जी धन्यवाद।